आज देखिए ये डिज़ाइन बनाया है हमने नया। ठीक है, इसकी 6 फुट इसकी हाइट है और 1.5 फुट इसकी चौड़ाई है। ठीक है, किसी कस्टमर की डिमांड थी ये, उनका बजट भी कम था, इसलिए उन्होंने छोटा बनवाया था और सुंदर लगने के टीवी के बगल में रखना उन्होंने। ठीक है, ये देखो आगे बुद्धा है ये। ठीक, और ये हमने यहाँ पे पानी, वॉल के ऊपर पानी है और इसके चारों तरफ वाइट कलर की लाइट लगी हुई है। ठीक है, अगर किसी ने भी कोई भी डिजाइन बनवाना हो किसी साइज का भी, वो त्रिमूर्ति हैंडीक्राफ्ट के नंबरों पे कांटेक्ट कर सकता है।